विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जसराना सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के अधीक्षक डॉक्टर विजय कुमार को जानकारी दी गई कि नगला रामा में एक महिला को पिछले 40 दिन से खांसी हो रही है, जिसमें काली खांसी का संदेह भी व्यक्त किया गया। काली खांसी होने की जानकारी मिलने पर स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया। चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर विजय कुमार स्वास्थ्य टीम के साथ गांव में पहुंचे और पीड़ित महिला का सैंपल लिया। इस दौरान बताया कि महिला को 40 दिन से काली खांसी है, जिसके लिए उसका सैंपल लिया गया है। अगर जांच के दौरान महिला को काली खांसी होने की पुष्टि होती है तो फिर उसका काली खांसी की तरह इलाज किया जाएगा। सर, ये आपके यहाँ जो कर्मचारी हैं उनके खिलाफ भी मुकदमा किस बेस पर लिखा गया है? हमारे यहाँ 15 अक्टूबर को सुनील कुमार पुत्र राम नरेश निवासी प्रभुवाद ने लैब इंस्पेक्टर ज्वाइन किया था। अभी परसों जो है महानिदेशक लखनऊ से जो है मेल आया था सीमी साहब पास जो है कि इनका जो नियुक्ति प्रमाण पत्र है वो विभाग द्वारा जारी नहीं है और ये फर्जी है, अतः इसके खिलाफ जो है क्षेत्रीय थाने में प्राथमिक दर्ज करते हुए आवश्यक कार्रवाई करें। तो मैंने कल जो है थाना जसराना में जो है इनके खिलाफ जो है एक फर्जी नियुक्ति पत्र के संबंध में एक उन्होंने प्रार्थना पत्र दिया, जिसमें उनको FIR दर्ज कर ली गई है और शासन को हमने अवगत करा दिया है।